तो दोस्तों ये है कोल्ट M45 CQBP CO2 एयरगन, नो लाइसेंस नीडेड ऑल ओवर इंडिया। दोस्तों वैसे इसमें ये नॉर्मल ब्लैक प्लास्टिक ग्रिप्स आती हैं, बट इनविंसिबल वन है, कुछ ना कुछ यूनिक तो होगा ही। हमारे पास बहुत सारे डिज़ाइन में ब्रास ग्रिप्स अवेलेबल है। अभी ये अमेरिकन ईगल ब्रास ग्रिप मैंने इस पर लगाई है, तो ब्लैक एंड गोल्डन का बहुत अच्छा लुक आता है। ये देखिए दोस्तों, शौक की चीज़ें हैं दोस्तों। ये नो लाइसेंस रिक्वायर्ड CO2 गन है, आप ले सकते हैं, कस्टमाइज़ कर सकते हैं, बाय कर सकते हैं। ये देखिए फुल ब्लो बैक डिज़ाइन है, खाली होने में पीछे आगे लॉक हो जाएगी। ये इसकी मैगजीन है विद अ बूट एंड विद अ मेटल ग्रिप, तो इसका वेट भी बढ़ जाता है। और इसकी क्वालिटी देखिए मेटल ग्रिप की आप। ये है इसकी ग्रिप के साथ लुक, ये है इसकी नॉर्मल लुक। कौन सी पसंद आई ज़रूर बताइएगा। एंड ये 100% हैंड इंग्रेव्ड है, ये कुछ भी प्रिंटिंग नहीं की हुई। एंड ये देखिए